अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मुश्ताक अहमद और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल मुश्ताक ऑटो सर्विस। दोस्तों आज की इस वीडियो में हमारे पास एक CG125 जो है खुला है। इसमें दोस्तों मसला क्या आया है कि उसने भाई ने कुछ दिन पहले अभी इसका काम करवाया है कहीं से, तो अभी चलते हुए बाइक में जो है ना बड़ी अजीब किस्म की जो है आवाज़ आ रही थी, जैसे गड़ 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 की आवाज़ आ रही थी उसमें से। तो उसमें मसला क्या है, जब हमने बाइक को खोला तो उसके अंदर मसला क्या है ये मैं आपको दिखाता हूँ। दोस्तों ये हमारे पास CG125 का इंजन का हमने केस रखा हुआ है और ये क्रैंक यहाँ पे रखी हुई है। तो दोस्तों इसमें से गड़गड़ की आवाज़ आ रही थी, तो गड़गड़ की आवाज़ कहाँ से आई, हमने सारा इंजन खोल के देखा, हमने समझा शायद इसका कोई क्रैंक का बैरिंग टूट गया है या कोई गेयर की गरारी टूट गई है। तो लेकिन उसमें हुआ क्या कि इसके अंदर जो फालवर की वाशर होती है, जो तड़ वाली वाशर होती है फालवर की, वो उसने भाई ने जो है ना फिटिंग के दौरान सही तरह नहीं लगाई और वो वाशर टूट के जो है गरारी के जो है दंदे के अंदर आ गई। जो दंदे जो गरारी के दंदे हैं ये देखें डैमेज हुए पड़े हैं, यहाँ से ये सब जो है डैमेज हुए पड़े हैं और ये गड़ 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 की आवाज़ कर रही थी ये वाले ये सब। तो इसमें दोस्तों हमने जब क्रैंक को खोला तो इसमें ये हमें जो है ना यहाँ पे अगर आप देखें, अगर कैमरा दिखा दे तो ये देखें यहाँ पे आ रहा है नज़र भाई, अगर आपको वीडियो में अगर सही तरह नज़र आ रहा है, ये कचरा यहाँ पे जो वाशर टूटी थी उसका कचरा जो है यहाँ पे फंसा हुआ है। ये देखें सही नज़र आ रहा है। ये कचरा जो है इस तरह के 2-3 कचरे हमने इसमें से निकाले हैं। ये कचरा जो है क्रैंक के अंदर वाशर जो है टूट के कचरा बन गई और केम स्प्रॉकेट, नई केम स्प्रॉकेट थी जो उसने डाली है ISH कंपनी की, तो ये जो है बिल्कुल ख़राब हो गई और इसकी वजह से जो है बार बार जो है ये बाइक जो है बड़ी चलती हुई अचानक एकदम जो है इसने आवाज़ की और बहुत ज़्यादा शोर आ रहा था। तो जब हमने क्रैंक को खोल के देखा तो इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा जो है कचरा भी नज़र आया है और भी कचरे थे यहाँ पे जो आयल के साथ निकल गए थे। तो दोस्तों हुआ क्या है कि जो फालवर लगाए हैं सिलेंडर में भाई ने, तो फालवर लगाते हुए जो है वाशर सही तरह से फिट नहीं की, उसमें चोट लगाई और वाशर जो है आधी कट के जो है आधी वहाँ पे रुकी हुई थी। वो वाशर यहाँ पे फ़िलहाल मेरे पास मौजूद नहीं है। तो वो वाशर जो है कट के जो है केम गरारी के अंदर आई है और केम गरारी जो है उसकी जो है तबाह बर्बाद हो गई है, ख़राब हो गई है। तो दोस्तों ये छोटी सी गलती है। ये हमारे पास दूसरा केस है इन 2 दिनों के अंदर। अभी हमने कल ही एक 150 लोडर खोला है, उसके अंदर उसने हेड खुलवाया था किसी वजह से, तो उसके जो बोल्ट की वाशर थी, ऊपर वाले जो रॉकर पट्टी का बोल्ट होता है, उसके पट्टी की वाशर जो है नीचे गिर गई भाई से फिट करते हुए। पता नहीं कैसे गिरी है, या कोई लोहे की चीज़ थी ऐसी, वो सही तरह उसकी शेप ख़राब हुई पड़ी थी। तो ये देखें ये छोटी गरारी जो है बिल्कुल यहाँ तक, जहाँ तक वो चीज़ आई है, लोहे का जो कचरा आया है उसकी वजह से जो है यहाँ तक ये बिल्कुल डैमेज हो गई। एक साइड से इसके दंदे ठीक हैं और ये स्पीड में आई थी चलते हुए, तो उसकी वजह से जो है ये सारे दंदे जो हैं इसके ख़राब हो गए। और ये भी देखें दोस्तों, ये भी बुरी तरह जो है केम स्प्रॉकेट जो है ख़राब हुई है। तो दोस्तों ये 2 दिन के अंदर हमारे पास दूसरा केस आया है एक CG125 का, और ये जो स्प्रॉकेट है ये 150 लोडर की है। तो मकसद कहने का ये है कि दोस्तों फ़िटिंग के दौरान एहतियात करनी चाहिए, और फ़िटिंग में जो है हमारी गलती की वजह से किसी का नुकसान हो जाता है तो उसको वाशर को सही तरह लगाया करें, उसमें चोट लगाने की ज़रूरत नहीं होती। तो चोट लगा के हम जब फिट करते हैं तो वो कट जाती है, बाज़ औक़ात वाशर हिल जाती है। तो दूसरी चीज़ दोस्तों इसमें हमने आपको ये बतानी है कि बाज़ औक़ात हम देखते हैं कि CG125 जो ओल्ड मॉडल हैं ज़्यादा, उनकी क्रैंक जो है केस के अंदर लूज़ हो जाती है। ये ऐसा देखते हैं कि क्रैंक को डाल के चेक कर लेते हैं। ये देखें ये क्रैंक जो है केस के अंदर जो है लूज़ हो जाती है। ये देखें काफ़ी ज़्यादा प्ले आ रही है इसमें। अगर दूसरी साइड से मैं आपको दिखा दूँ, अगर इस साइड से भी चेक करते हैं तो ये देखें, अगर आपको कैमरा सही तरह दिखा दे, ये देखें काफ़ी जो है लूजिंग इसमें महसूस हो रही है। तो दोस्तों इसकी लूजिंग को कंट्रोल करने के लिए जो है यहाँ पे बैलेंसर लगा हुआ है। ये बैलेंसर जो है मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ। ये बैलेंसर जो है यहाँ पे लगा हुआ होता है, इसकी प्ले को ख़त्म करने के लिए होता है। इसकी प्ले जो है यहाँ से कंट्रोल होती है इस बैलेंसर के ज़रिए। तो दोस्तों इसमें होता क्या है कि ये जो बैलेंसर की पिन बनी हुई है ना अगली, ये यहाँ से ज़्यादा घिस जाती है, क्योंकि ये वाली पिन जो है
क्रैंक के बैरिंग के नीचे, ये वाली पिन जो है क्रैंक के बैरिंग के नीचे इस तरह फिट होती है। ये देखें, इस तरह फिट हो जाती है, यानी कि इसको उठा के रखती है। तो जब ये यहाँ से घिस जाती है, जब ये यहाँ से ज़्यादा घिस जाती है दोस्तों, ये देखें इसमें भी टक बना हुआ है, तो इसके घिसने की वजह से जो है क्रैंक हिलती है। तो दोस्तों ये पिन मुझे तो खैर नई यहाँ से नहीं मिली। अगर आपको कहीं से नई मिल जाए तो आप नई इसको डाल सकते हैं। अगर नई ना मिले तो यहाँ पे इस जगह पे इसमें एक छोटा सा स्पार्ट लगवाएंगे इलेक्ट्रिक वेल्डिंग का। स्पार्ट लगवाने के बाद उसको इसके मुताबिक टेपर तरीके से ग्राइंड कर देंगे, तो इसकी जो है प्ले ख़त्म हो जाती है। अगर बहुत ज़्यादा प्ले है, अगर इसमें बहुत ज़्यादा प्ले आपको महसूस होती है, मिसाल के तौर पे अगर आपको यहाँ ज़्यादा प्ले महसूस होती है, मैं फिर दोबारा क्रैंक आपको डाल के दिखा देता हूँ। तो अगर हमें महसूस हो रहा है भी पिन का हमने ये मरम्मत भी करवा ली या पिन नई भी डाल दी, फिर भी प्ले आ रही है क्रैंक के अंदर दूसरा टापा लगाने के बाद, दोस्तों ये एक बात याद रखना कि ये जो टापा मैंने खोला हुआ है दूसरा साइड हम लगाएंगे तो इसकी प्ले काफ़ी कम हो जाएगी, लेकिन मैग्नेट साइड से जब हम ऐसे हिलाते हैं तो फिर महसूस होती है। तो मकसद कहने का ये है कि इसमें हम जब देखें अगर ज़्यादा प्ले आ रही है तो हमने क्या करना है कि हमने इसके अंदर बुश वगैरह नहीं लगवाना, यहाँ पे माल वगैरह नहीं भरवाना। बाज़ औक़ात दोस्त जो हैं कुछ ना कुछ यहाँ पे कोई वेल्डिंग करवाते हैं या कोई ऐसा कोई करते हैं, तो आपने वो नहीं करना, बल्कि क्या करना है कि ऐसा कुछ संतर लेना है अपना, सेंट्रल पंच जिसे कहते हैं। इस पंच से आपने यहाँ पे इस जगह पे इस बैरिंग वाले साइज़ में निचली साइड पे 1 2 3 ये निचली साइड पे यहाँ पे आपने 2 3 कोई 7 8 जो है पंच जो है ज़ोर से ऐसे लगा देने हैं। मैं जो है यहाँ पे मेरे पास कोई हथौड़ी वगैरह नहीं है, नहीं तो मैं आपको लगा के दिखा देता। इसको हम यहाँ से पकड़ेंगे और इसके ऊपर 2 3 जो है ऐसे जो है इसमें पंच लगा देंगे 2 3, तो उससे जो है इसका साइज़ जो है ठीक हो जाएगा। इसमें बुश लगवाने की आपको ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों ये हो गया अभी, ये जो हमारे पास 150 की केम ख़राब हुई, इसकी गलती इसमें आई कि वो उसने जो है ऊपर हेड फिट करते हुए कोई चीज़ उससे गिरी और उसके अंदर छोड़ दी, उसने ख्याल नहीं किया और उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो गया बेचारे का। ये देखें काफ़ी स्पीड में जो है चलते हुए ये आई थी और इसके दंदे जो है ख़राब हुए। और ये वाली जो बाइक है बिल्कुल नई केम गरारी है, ये आप देख रहे हैं, ये केम स्प्रॉकेट बिल्कुल नया है और इसमें एक हल्का सा छोटी सी गलती की वजह से इसका भी जो है काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ है। तो दोस्तों मैं यही गुजारिश करूँगा, अगर बाइक का काम करते हैं, आप मैकेनिक हैं, तो कोशिश करें कि फ़िटिंग के दौरान जो छोटी छोटी जो गलतियां हैं, जो छोटे छोटे कोई मिस्टेक हो जाती है, बिलफ़र्ज़ खुदा न खास्ता हमसे भी कोई चीज़ गिर जाती है, तो गिर जाए तो कोई मसला नहीं, खोल के दोबारा उसको निकाल के फिर फिट करना चाहिए। ऐसे ही नहीं भी अगर गिर गई है तो ठीक है बस चुप करके लगा दिया, तो ये जो है हमारे कारोबार का, हमारी दुकानदारी का भी नुकसान है और हमारी इज़्ज़त में भी फ़र्क पड़ेगा। लोग इस तरह हमारी इज़्ज़त नहीं करेंगे बल्कि हमें जो है बुरे लफ्ज़ों से याद करेंगे। तो उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं किसी नई वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।